गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। एक बार आपका फिर से स्वागत है ऑफिशियल राजन 0036 में। हम आज हर रोज़ की तरह आपके लिए नई जानकारी, कफ यानी खांसी खांसी किस नए प्रकार की होती है, इसमें कौन सी दवा चलती है, कौन सी नहीं चलती है, इसके बारे में हम आप आज जो है नई जानकारी लेकर आपके सामने आए हैं। तो देखिए, खांसी खांसी एक सामान्य रोग है, लेकिन यह अत्यंत कष्टदायक भी हो सकती है। खांसी बच्चों, बुजुर्गों, महिलाओं सब में हो सकती है। यह अक्सर मौसम बदलाव, यह अपनी दिनचर्या के बदलाव या अन्य किसी कारणों से खांसी आ सकती है। हम मेडिकल स्टोर पे जाते हैं, मेडिकल स्टोर पे दवा लिए सिरप या दवा लेते हैं, खांसी ठीक करने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, हम इसे घर पर आसानी से ठीक कर सकते हैं? तो नहीं ठीक कर सकते। दवा मेडिकल स्टोर से लिए, मेडिकल स्टोर वाले ने आपको आपकी खांसी के बारे में समझा नहीं कि आपको प्रोडक्टिव यानी बलगम वाली खांसी है या नॉन प्रोडक्टिव नॉन बलगम वाली खांसी है। अगर वो नहीं जान रहा है, वो आपको दवा दे दिया तो आपको रिलीफ नहीं होगा, आपको दूसरे डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। तो इसलिए जानिए कि क्या होती है नॉन प्रोडक्टिव, क्या होती है प्रोडक्टिव, या उसमें कौन से सिरप चलते हैं, इसके बारे में हम बताते हैं। तो खांसी कितने प्रकार की होती है ये भी जान लीजिए। एक्यूट खांसी आपको 2 से 3 सप्ताह तक रहती है, उसके बाद स्वतः समाप्त हो जाती है। अब आती है सबक्यूट खांसी। सबक्यूट खांसी इस तरह की खांसी आपको 3 सप्ताह से 8 सप्ताह तक रहती है और उसके बाद अपने आप सही हो जाती है। अब आती है क्रोनिक खांसी। क्रोनिक खांसी क्या है? ये सबसे घातक खांसी होती है। नंबर 1 जान लीजिए, ये सबसे घातक खांसी होती है। क्रोनिक खांसी आपको 8 सप्ताह से ज़्यादा या लंबे समय तक रह सकती है। अब इस तरह की खांसी किसी घातक बीमारी अर्थात इन्फेक्शन या ट्यूबरकुलोसिस का इशारा करती है। इसके अलावा खांसी अन्य निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। काली खांसी, बलगम वाली खांसी। अब जान लीजिए, यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, बलगम वाली खांसी यानी प्रोडक्टिव कफ। सूखी खांसी आपको बलगम नहीं आ रहा है, केवल खांसी आ रही है, तो इसको सूखी खांसी बोलते हैं। मेडिकल लैंग्वेज में इसको नॉन प्रोडक्टिव कफ बोलेंगे। अब आती है रात को होने वाली खांसी। अब मान लीजिए दिन में आपको खांसी नहीं हो रही है, रात को आपको खांसी होती है, तो इसको बोलते हैं नाटर खांसी। ये आपकी हो गई। अब यहाँ पे हम आते हैं खांसी के क्या कारण हैं। अब खांसी के कारण क्या क्या हैं? सर्दी या फ्लू, नंबर 1। वायरल संक्रमण हो गया। प्रदूषण या धूल मिट्टी का वातावरण में आप गए, जहाँ पे आपकी मड़ाई हो रही है, धान की कटाई पिटाई हो रही है, तो प्रदूषित धूल या मिट्टी का वातावरण हो गया। धूम्रपान हो गया, इससे भी आपको आता है। दमा रोग या टीबी के कारण भी खांसी आती है। फेफड़े के कैंसर के कारण भी खांसी आती है, ये जान लीजिए। अब प्रोडक्टिव कफ जान लीजिए कि प्रोडक्टिव कफ पहले में हम बता चुके हैं कि जिसमें बलगम आता है वो प्रोडक्टिव कफ है। यहाँ तक कफ के बारे में जानकारी साफ है। यहाँ पर समस्या यह आती है कि किसी व्यक्ति को खांसी आ रही है, वह खांसी पहचान कर सिरप दिया जाए तो, परंतु खांसी को बिना पहचाने सिरप दिया जाए तो वो बिना पहचाने खांसी को सिरप दिया जाता है, तो सिरप आराम नहीं करता है। खांसी को अगर पहचान कर सिरप दिया जाएगा तो वो तुरंत आराम करता है। और एंटीबायोटिक दवा सिरप के साथ अगर आपको आ रही है तो एंटीबायोटिक दवा भी दे रहे हैं, खांसी ठीक नहीं हो रही है तो कफ के अकॉर्डिंग दवा दी जाती है। अब डॉक्टर के द्वारा कौन सी दवा दी जाती है जान लेते हैं। उसके बाद जानने से पहले कफ में कौन कौन सी दवा मिलाई जाती है, जिसमें 3 भागों में बांटा गया है। एक्सप्लोरेंट जो बलगम को बाहर निकालता है, प्रोक्टोरेंट जो बलगम को बाहर निकालता है। एंटीस्टेरॉइड
जो कफ सेंटर को सप्रेस कर काम करता है। एडजुवेंट जो कफ सप्रेशन की दवाई हैं उनको उनके इफेक्ट को बढ़ा देता है। अब आपका आता है एक्सपेक्टोरेंट दवा। अब अमोनिया क्लोराइड, ब्रोक्सामिन, एम्ब्रोक्साल, ये सब आपकी एक्सपेक्टोरेंट दवा होती हैं। एंटी टिश्यू कोडीन, इथाइलमोपिन, कोडीन, नोसोकोपाइन, डेक्सोमेथार्पेन, क्लोरोफेनामाइन, ये सब आपका जो है एंटी टिश्यू आती हैं। अब एडजुवेंट 80 जो होता है उसमें जान लीजिए टर्बुटालिन, सर्बुटामॉल, ये दवाइयाँ होती हैं। अब नॉन प्रोडक्टिव कफ में कौन कौन सी दवा आती है ये जान लीजिए। नॉन प्रोडक्टिव कफ में आपको एस्कोरिल सी आती है, टोसेक्स आता है, उसके बाद चेरी कफ आता है। इतने जो हैं और अन्य ब्रांड कंपनियां हैं ये आते हैं। अब प्रोडक्टिव कफ में आपका आस्थाकाइंड आएगा, एस्कोरिल प्लस आएगा, बेनाड्रिल आएगा, ये सब आप एस्थाइलिन, एक्सप्रोरेंट सिरप आएगा। ये सब आपकी जो मेडिसिनें आती हैं ये आपकी प्रोडक्टिव कफ में दी जाती हैं। अब हमारी जानकारी आप सभी को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, शेयर करिए, लाइक करिए। जो फ्रेंड हमारे लिए न्यू हैं वो हमको सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं नई जानकारी के रूप में, तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय।